बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू कैंटर पब्लिशर्स वीडियो सेशन। कैंटर लेक्चर सीरीज में आज जिस मज़मून को समझने जा रहे हैं हम, वो है साइंस, और यह साइंस ग्रेड 6 के लिए है। इन लेक्चर्स को समझने के लिए जिन रिसोर्सेज की आपको ज़रूरत पेश आएगी, उनमें शामिल है साइंस 6 की कैम्ब्रिज स्कॉलर सीरीज की टेक्स्ट बुक। इसके साथ साथ कुछ होमवर्क दिया जाएगा आपको। इस होमवर्क के लिए और कुछ एक्टिविटीज़ के लिए जिस चीज़ की ज़रूरत पेश आएगी, वो है समर पैक ग्रेड 6 के लिए। इसके साथ साथ अगर पेरेंट्स और टीचर किसी किस्म की कुछ रहनुमाई चाहें, तो इनके लिए रिसोर्स पैक ग्रेड 6 के लिए एक बहुत ही यूज़फुल साबित होगा। साइंस का समर पैक और रिसोर्स पैक दोनों कैंटअप की वेबसाइट पे इजीली सॉफ्ट फॉर्म में अवेलेबल है। द टुडेज़ लेक्चर इज़ फ्रॉम साइंस ऑफ ग्रेड 6 एंड द चैप्टर विच इज़ अंडर डिस्कशन इज चैप्टर नंबर 4, दैट इज़ अबाउट एनवायरनमेंट एंड इट्स इंट्रैक्शन। हेयर द इंट्रैक्शन इज बिटवीन द कॉम्पोनेंट्स ऑफ एनवायरनमेंट। वी ऑल नो दैट देर आर टू टाइप्स ऑफ कॉम्पोनेंट्स दैट मेकअप एन एनवायरनमेंट, बायोटिक कॉम्पोनेंट्स एंड एबायोटिक कॉम्पोनेंट्स। बायोटिक कॉम्पोनेंट्स इंक्लूड प्रोड्यूसर्स, कंज्यूमर्स, डीकम्पोजर्स, एंड एबायोटिक कॉम्पोनेंट्स इंक्लूड सनलाइट, वाटर, सॉयल, टेम्परेचर्स एटसेट्रा। इन आवर प्रीवियस लेक्चर्स वी हैव बीन डिस्कस्ड द डिपेंडेंस ऑफ बायोटिक कॉम्पोनेंट्स एंड एबायोटिक कॉम्पोनेंट्स। वी सी हाउ दीज टू कॉम्पोनेंट्स अफेक्ट ईच अदर एंड हाउ दीज two types of components are necessary for each other for their survival. We also studied the overall effect of these two types of components, their interrelationship to overall ecosystem. And now in our lecture 5, we are going to study the dependence of living things on one another. Living things that include plants, animals, and microorganisms are not the independent species. They all are dependent upon one another for their survival and their life. Plants cannot grow well if there are no animals. Animals cannot survive if there are no plants and microorganisms. And if there are no microorganisms, plants and animals could not attain their required proportion of nutrients. So, all these three components are interdependent upon each other. And the SLO that will be achieved through this lecture is: describe that living things depend upon one another for food, shelter, and protection. There are many other aspects for which living things rely upon each other, but here we will discuss food, shelter, and protection. If you open your textbook at page 47, you will find the topic under heading Dependence of Living Things on Other Life Forms. It's topic number 4.5. In the first paragraph, we are told about the dependence of animals on plants. We see how do animals depend upon plants and what are their aspects. Plants and animals, being the main living organisms, interact with each other and are dependent on the environment. It's obvious that, and it's our topic of the day, that animals and plants interact with each other and are dependent on the environment. Environment means other factors as well. Plants provide shelter, safety, and nesting sites to other organisms. Plants are the primary habitat for thousands of other organisms. Plants give food to animals as a habitat. Plants change the climate. On a smaller scale, plants provide shade, thus help moderate the temperature and protect animals from wind. On a larger scale, such as in the tropical rainforest, plants actually change the rainfall patterns over large areas of the earth's surface. Here we are told about different aspects for which animals depend upon plants. Just enlist them. First of all, shelter. Animals depend upon plants for shelter. You might have seen the homes of many animals on trees and in small plants. As you can see in the picture, animals make their home in the bark of trees, in the stems of trees. Besides, many small insects, arthropods, live permanently on trees, get food from them, and provide them with nutrients. And if a tree or a plant is providing shelter to animals, it means it is giving him protection. So, shelter and protection are given side by side. Or you can say the protection is the gift of shelter.
इसको इस मिसाल से भी समझ लेते हैं कि जब आप घर में रहते हैं तो इसका मतलब है कि आपके पास शेल्टर भी है और आपके पास प्रोटेक्शन भी है। प्रोटेक्शन किसके अगेंस्ट? प्रोटेक्शन हार्श वेदर के अगेंस्ट, हार्श वेदर कंडीशंस, शेल्टर अगेंस्ट एनिमीज, शेल्टर अगेंस्ट हॉटनेस ऑफ एनवायरनमेंट ऑफ सनलाइट। सो दीज टू थिंग्स रन साइड बाय साइड एंड द प्लांट्स प्रोवाइड बोथ टू मैनी मैनी स्पीशीज ऑफ द वर्ल्ड। द नेक्स्ट बेनिफिट दैट प्लांट्स गेट फ्रॉम एनिमल इज फूड। All the animals depend upon plants for food directly or indirectly. Directly in the aspect that they eat plants, plant parts, such as goat eat leaves, such as camels, such as buffaloes, and many other herbivore animals. And indirectly means the animals eat such animals that depend upon plants for food directly and indirectly. Directly herbivore animals, the animals that eat plants, or their parts, or indirectly the animals that depend upon the herbivore animals, such as carnivores and omnivores. So All the animal world actually depend upon plants for their survival. It's the herbivore animal that take food directly from plants. Other benefit that animals get from plant is the habitat. Habitat is a living place where an animal lives, find food and shelter. So a habitat may be a forest habitat in which variety of plants and animals are there. It may be a leaf habitat. You know that there are many, many insects that live on leaves, such as these bugs, caterpillar that eat leaves, after it birds, other ladybirds, grasshopper. These are all the insects that live on leaves. So they create a habitat on a leaf. It is the smallest habitat actually. But the habitat is not only limited to leaves and forest or land habitat. The plants present in at the bottom of the oceans also develop a habitat and provide food, shelter and protection to a large number of animals. The other two benefits that animals get from plants is climate and life gas. Plants have the ability to change the climate or the wind and the rain pattern. आपने देखा होगा कि जिस जगह plants लगे हैं वहाँ दर्जा हरारत, वहाँ पर temperature relatively कम होता है क्योंकि plants shade provide करते हैं किसी भी surface पर। सो अगर प्लांट्स लार्ज क्वांटिटी में हों तो वो पूरे एरिया की क्लाइमेट को अफेक्ट करेंगे। इसके साथ साथ प्लांट लाइफ गैसेस भी प्रोवाइड करते हैं एनिमल्स को, क्योंकि एनिमल्स डिपेंड अपॉन ऑक्सीजन फॉर देयर लाइफ एंड प्लांट्स रिलीज का ऑक्सीजन गैस एज अ रिजल्ट ऑफ फोटोसिंथेसिस। सो दीज आर ऑल द बेनिफिट्स दैट एनिमल्स डिपेंड अपॉन, फॉर विच एनिमल्स डिपेंड अपॉन प्लांट्स। बट Not only the animals depend upon plants, plants also depend upon animals. Many ant plants depend upon animals for help in reproduction. Bees pollinate flowers and for certain nutrients. All animals are part of the food web. Some species depend upon others. Panda or koala can eat only certain species of trees. Some species have become so adapted to each other that they cannot survive without the other, such as a type of wasp that nests only in figs are the only insect that can pollinate them. Animals and humans depend on other animals too. अब plants किस तरह से animals पर depend करते हैं? सबसे पहले तो अपने life gas के लिए, यानी carbon dioxide के लिए। Plants को photosynthesis के लिए carbon dioxide gas चाहिए होती है। Carbon dioxide gas is exhaled by animals as a byproduct. So animals provide plants carbon dioxide. Other benefit for which plants depend upon animals is the pollination. Pollination, you have studied that, is the transference of pollen grains from anther
to stigma. Of flower of same species. Pollination is actually the first step in sexual reproduction of plant. Without pollination, seed production is not possible. Pollination leads to seed production. So, if there is no pollination, there will be no seed production, so there will be no new plants. And this process, this very, very important process, is assisted by animals, small insects, rodents, etc. यहाँ पे आप इस तस्वीर में देख सकते हैं कि ये एक बी फ्लावर पे नेक्टर के लिए आती है और जब वो फ्लावर पे फॉल करती है तो फ्लावर के पोलन ग्रेन्स इसके बॉडी के साथ अटैच हो जाते हैं और जब ये बी इन पोलन ग्रेन्स को लेके इसी स्पीशी के किसी दूसरे फ्लावर पे फॉल करेगी तो ये पोलन ग्रेन्स एक्सीडेंटली ड्रॉप हो जाएंगे और पोलिनेशन का प्रोसेस कम्प्लीट हो जाएगा। तीसरा बड़ा बेनिफिट जिसके लिए प्लांट्स एनिमल पर डिपेंड करते हैं वो है ऑब्टेन न्यूट्रिएंट्स फ्रॉम द सॉइल। अब न्यूट्रिएंट्स सॉइल से तो न्यूट्रिएंट्स लेते हैं लेकिन ये होता कैसे है प्रोसेस, सॉइल में न्यूट्रिएंट्स कहाँ से आते हैं? सॉइल में न्यूट्रिएंट्स उन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की वजह से आते हैं जो डीकम्पोजर्स के तौर पर काम करते हैं। सॉइल में बैक्टीरिया प्रेजेंट है डिफरेंट टाइप्स के जो एक तरफ तो डीकम्पोजिशन करते हैं डेड ऑर्गेनिक मैटर की यानी डेड एनिमल्स और प्लांट्स की और दूसरी तरफ नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करते हैं। अब ये जो न्यूट्रिएंट्स हैं ये सॉइल में दो तरह से आएंगे, एक तो ये कि डीकम्पोजिशन के मेथड से डीकम्पोजिशन के प्रोसेस से और डीकम्पोजिशन का काम करते हैं बैक्टीरिया और फंजाई और दूसरा इनका सोर्स है नाइट्रोजन फिक्सेशन। नाइट्रोजन फिक्सेशन का मतलब है कि एनवायरमेंटल नाइट्रोजन को इस ऐसे कंपाउंड्स में चेंज करना जो प्लांट्स इजीली यूज कर सकें और ये काम बैक्टीरिया के थ्रू होता है। ये बैक्टीरिया सॉइल में रूट्स में एक्चुअली प्लांट की प्रेजेंट होते हैं जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को चेंज कर देते हैं नाइट्रोजन बेस्ड कंपाउंड्स में। अभी जो नाइट्रोजन कंपाउंड्स हैं प्लांट्स इन्हें इजीली यूटिलाइज कर सकते हैं अपनी ग्रोथ के लिए और नाइट्रोजन प्लांट्स की ग्रोथ के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है। लेकिन एयर में मौजूद नाइट्रोजन प्लांट्स यूटिलाइज नहीं कर सकते अनटिल अनलेस वो किसी ऐसी फॉर्म में हो जो इजीली एब्जॉर्बेबल हो और यह काम बैक्टीरिया के थ्रू होता है। सो इन दो तरीकों से प्लांट्स अपने न्यूट्रिएंट्स को हासिल करते हैं। एक तीसरा तरीका भी है न्यूट्रिएंट्स को हासिल करने का और वो है कि जमीन में मौजूद अर्थवर्म डिग अप द सॉइल जब ये सॉइल को डिग करेंगे तो इसमें एरेशन होगी यानी सॉइल में एयर की अमाउंट ज़्यादा होगी और एयर की अमाउंट ज़्यादा हो जाने से ज़मीन की फर्टिलिटी इन्हेंस करेगी। इसलिए आपने देखा होगा कि गार्डनर्स बार बार ज़मीन को उलटते पलटते रहते हैं ताकि उसमें एरेशन ज़्यादा हो उसमें उसका पोर स्ट्रक्चर इंक्रीज़ करे उसमें पानी की कैपेसिटी ज़्यादा हो ताकि ज़मीन की फर्टिलिटी इन्हेंस की जाए और ये काम भी एनिमल्स के थ्रू पाए तकमील तक पहुँचता है। अब नेक्स्ट है कि एनिमल्स अपने जैसे दूसरे एनिमल्स पर कैसे डिपेंड करते हैं। हमने ये तो देख लिया कि एनिमल्स प्लांट्स पे और प्लांट्स एनिमल्स पे कैसे डिपेंड करते हैं लेकिन एनिमल्स अपने जैसे दूसरे एनिमल्स पे भी डिपेंड करते हैं। वो इस तरह से कि फूड चेन में सम एनिमल्स ईट अदर एनिमल्स सच एज लाइन ईट गोट्स, ह्यूमन आल्सो यूज एनिमल्स एज अ सोर्स ऑफ फूड सच एज चिकन मटन बीफ एंड फॉर क्लोथिंग पर्पस जस्ट लेदर जैकेट्स। एनिमल्स आर यूज बाय सम प्लांट्स टू डिस्पर्स सीड्स एज वेल सम एनिमल्स कैन ईट अदर प्लांट्स ईटिंग एनिमल्स
wolf eat deers, as you can see here in the picture. The plants are eaten by different animals. A particular type of plant may be eaten by, in addition, a particular type of animals may be eaten by different types of animals. Deer are eaten by wolves, cougars and tigers. Bees and other insects help pollinate flowers. Earthworm also expose the soil to so that the root of plants can better obtain oxygen. अब प्लांट्स आपने देखा कि डिफरेंट एनिमल्स को खुराक के तौर पे इस्तेमाल करते हैं. इस पूरे पैराग्राफ को अगर हम समराइज करें तो इसका मतलब ये है कि कार्निवोरस एनिमल्स डिपेंड करते हैं हर्बीवोर्स पे, जो कि इन रिटर्न प्लांट्स पे डिपेंडेंट हैं, और ओमनिवोरस एनिमल्स डिपेंड करते हैं कार्निवोर्स पे भी और हर्बीवोर्स पे भी, जैसे सच एज ह्यूमन, क्रो एटसेट्रा, बियर, और ये प्लांट्स पे भी डिपेंड करते हैं. सो एक एनिमल्स आपस में एक दूसरे को खा के भी अपनी खुराक या अपनी एनर्जी हासिल करते हैं. और एनिमल्स के साथ रिलेशनशिप बिटवीन डिपेंड्स अपॉन द अवेलेबिलिटी ऑफ फूड. यहाँ से एक बहुत दिलचस्प सी फूड चेन या फूड वेब डेवलप हो जाती है कि अगर एनिमल्स का में ये फूड रिलेशनशिप ना हो तो हमारा पूरा इकोसिस्टम डिस्टर्ब हो जाएगा. जैसे हम लिजर्ड है, वॉल लिजर्ड, वो छोटे छोटे स्मॉल इंसेक्ट्स वगैरह को खाती हैं. अगर वो इन स्मॉल इंसेक्ट्स को ना खाएं तो हमारे यहाँ इन मच्छरों की और इस तरह के दूसरे इंसेक्ट्स की किट का नंबर बहुत ज़्यादा हो जाए और वो तरह तरह की बीमारियाँ कॉज करें. लिहाजा एनिमल्स का ये रिलेशनशिप ओवरऑल इकोसिस्टम के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है. अब आते हैं अपने होमवर्क की तरफ. होमवर्क आप अपना करेंगे टेस्ट एक्सरसाइज 2 से, और ये टेस्ट एक्सरसाइज 2 पेजेस पे होगी, पेज 51 और पेज 50 पे. पार्ट ए है टेस्ट एक्सरसाइज 2 का कि फिल द सर्कल ऑफ द करेक्ट ऑप्शन अगेंस्ट ईच स्टेटमेंट. अगेंस्ट ये एमसीक्यू दिए गए हैं आपको. आपने स्टेटमेंट पढ़ने के बाद चार ऑप्शंस को ऑब्जर्व करना है और इसमें से राइट आंसर को फाइंड आउट करना है. नंबर वन एमसीक्यू आप सॉल्व करेंगे, व्हाट डू यू कॉल द रिलेशनशिप बिटवीन एनिमल्स ऑफ अ फॉरेस्ट इन इट्स इकोसिस्टम. एनिमल्स का इकोसिस्टम में क्या रिलेशनशिप होता है? क्या वो बायोलॉजिकल रिलेशनशिप में आते हैं, इकोलॉजिकल में आते हैं, ज्योग्राफिकल में आते हैं, या हाइड्रोलॉजिकल में आते हैं? आप अपनी टेक्स्ट बुक में टिडबिट्स या इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन के नाम से बॉक्स में दी गई इन्फॉर्मेशन को पढ़ेंगे तो आप इसका आंसर ईजिली फाइंड कर सकते हैं. इसके बाद पार्ट बी है. पार्ट बी में से आप सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 1, डिफाइन इकोलॉजिकल रिलेशनशिप्स. आपने इस क्वेश्चन को ब्रीफली आंसर करना है, यानी 3 से 4 सेंटेंसेज में अपना क्वेश्चन वाइंड अप करना है. और इकोलॉजिकल रिलेशनशिप की डेफिनेशन भी आपकी बुक में टिडबिट्स या इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन में दी गई है, सो आप वहाँ से इसे पढ़ के इजीली सॉल्व कर सकते हैं. नंबर 2 क्वेश्चन आप सॉल्व करेंगे, हाउ डू प्लांट्स प्रोवाइड शेल्टर टू एनिमल्स. अब आपने वो फॉर्म्स बतानी है जिसके थ्रू प्लांट्स डिपेंड करते हैं एनिमल्स पे. हमने 3 फॉर्म्स पढ़ी थी कि 3 तरीकों से प्लांट्स एनिमल्स पे डिपेंड करते हैं, और प्लांट्स जो हैं वो 3 से 4 तरीकों से एनिमल्स को शेल्टर प्रोवाइड करते हैं, नेस्टिंग के थ्रू, ब्रीडिंग के थ्रू, और मैनी अदर वेज, जो आप अपनी बुक से फाइंड आउट करके लिस्ट लिखेंगे. अब आप आ जाएं अपने रिव्यू एक्सरसाइज के पेज 52 पे. यहाँ से पार्ट बी है. पार्ट बी में से आप क्वेश्चन 2 सॉल्व करेंगे. क्वेश्चन 2 है कि एनिमल्स सर्व प्लांट्स इन वेरियस वेज, एक्सप्लेन ब्रीफली. आपने 6 वेज पढ़े जिससे एनिमल्स डिपेंड अपॉन प्लांट्स, सो आपने उन सबको एनलिस्ट करना है और एक एक सेंटेंस में उन बताना है कि ये किस तरह से इनको सर्व करते हैं. इसके बाद आप पार्ट सी देखें. पार्ट सी में से आप क्वेश्चन नंबर 5 सॉल्व करेंगे, राइट डाउन और नोट ऑन डिपेंडेंसी ऑफ लिविंग थिंग्स ऑन वन अनदर फॉर फूड शेल्टर एंड प्रोटेक्शन. यही हमारा आज का लेक्चर था. आपने इसे अपने वर्ड में रिप्रोड्यूस करना है. सारा कॉपी करके नहीं लिखना, सारा क्रैम नहीं करना, जस्ट मेन पॉइंट्स, बुलेट पॉइंट्स बना के आप लिखेंगे तो आपको एग्जाम में ज़्यादा मार्जिन मिलेगा. यहाँ हमने अपना SLO अचीव कर लिया, उसकी प्रैक्टिस भी कर ली. आई होप कि आप अपना होमवर्क ऑनेस्टली करेंगे और टीचर को सबमिट करवाएंगे. थैंक यू वेरी मच.